السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونملي فيه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى في مقام آخر: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال تعالى: ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. وقال تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بے شبہ درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جنہیں ساری کائنات کے لیے رشد و ہدایت بنا کر کے بھیجا گیا. برادران اسلام، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، اور قابل احترام اسلامی ماؤں اور بہنوں، آج بتاریخ 3 ربیع الاول 1423 ہجری مطابق 2 مئی 2003 عیسوی کے اس اجتماع میں جو زیر اہتمام مکتب طیبۃ الجالیہ ثنائیہ جدیدہ ریاض مسجد کے اس ہال میں منعقد ہو رہا ہے، اس دعویٰ سینٹر کا 4th سالانہ علمی دورے کا یہ 4th اجلاس ہے جس موضوع پر گفتگو کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. وہ موضوع ہے آخرت کے 5 سوالات. انشاء اللہ تبارک و تعالیٰ اس موضوع پر آپ سے گفتگو ہوگی کہ وہ 5 سوالات کیا ہیں، ان کے جوابات ہمیں آپ کو دینے ہیں، کیسے دینے ہیں، ہم نے کیا تیاری کرنی ہے اس کے لیے، اور ہمیں کس طرح سے اپنے رب کا مواجہ کرنا ہے، سامنا کرنا ہے. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے، اور پاک پروردگار ہم جتنا کہیں اور سنیں اس سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. دوستو، سب سے پہلے وہ قرآن آیات جو آپ حضرات کی خدمت میں نے تلاوت کی ہیں، مختصرا اس کا ترجمہ سماعت فرمائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے کان، تمہاری آنکھیں اور تمہارے دل، یہ تمام کے تمام قیامت کے دن ان سے سوالات ہوں گے، پوچھے جائیں گے، ان کا محاسبہ ہوگا. اسی طرح سے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، پہلی آیت سورہ اسراء آیت نمبر 36 ہے اور دوسری سورہ یونس آیت نمبر 23 ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ ثم الینا مرجعکم، تم لوگوں کو مرنے کے بعد ہمارے ہی پاس پلٹ کر کے آنا ہے، پھر دنیا میں جو تم اعمال کرتے تھے ہم اس کے بارے میں تمہیں بتلائیں گے، باخبر کریں گے کہ تم کیا کیا اعمال کر کے آئے ہو اور کیا کیا کام انجام دے کر کے دنیا میں تم ہمارے پاس پلٹ کر کے آئے ہو. اسی طرح سورہ زلزلہ آیت نمبر 7 اور 8 میں اللہ عزوجل نے ارشاد فرمایا، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، جو شخص ذرہ برابر بھی بھلائی کا کام کرے گا وہ آخرت کے دن دیکھے گا، اور جو برائی کا کام ذرہ برابر بھی کیا ہوگا وہ بھی آخرت کے دن اپنے سامنے پیش پائے گا، اپنے سامنے موجود پائے گا. دوستو اور بھائیو، ہم اور آپ بحیثیت مسلمان یوم آخرت پر یعنی اس بات کے اوپر ایمان رکھتے ہیں
कि एक दिन ये दुनिया फना होने वाली है, एक दिन ये जमीन, ये आसमान, ये चांद और सितारे टूट कर, बिखर कर, मुंतशिर होकर फना होने वाले हैं और बाकी रहने वाली सिर्फ एक ज़ात है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल। योम आखरत पर ईमान लाना, ये ईमान के छः अरकान हैं, उन अरकान में से एक रुकन है, पांचवा रुकन है। अल्लाह के ऊपर ईमान लाना, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लाना, अल्लाह की भेजी गई किताबों के ऊपर ईमान लाना, नंबर चार अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाना, और नंबर पाँच योम आखरत पर ईमान लाना, और नंबर छः तकदीर के भले और बुरे होने के ऊपर ईमान लाना। तो इन छः अरकान में से ये पांचवा रुकन है आखरत के ऊपर ईमान लाना। इस पर हर मुसलमान को ईमान लाना, इसके ऊपर विश्वास करना ज़रूरी है, फ़र्ज है। इस पर ईमान रखे बगैर कोई शख्स मोमिन मुसलमान नहीं हो सकता, और अगर कोई शख्स इसका इनकार करता है तो वो काफिर कहलाता है। इस्लाम की रोशनी में अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ वो मोमिन नहीं, बल्कि उसका शुमार काफिरों में से होगा। और अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम का मुताला करें तो उसके अंदर बेशुमार मकामात पर आखरत के ऊपर ईमान लाने का तज़किरा फरमाया है। दुनिया वालों को बार बार अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों से, जिन्न हो या इंसान हो, इनसे बार बार अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में ये मुतालबा फरमाया है कि ऐ दुनिया के लोगों, इस हकीकत को न भूलो कि हमने तुम्हें पैदा किया है और फिर तुम्हें पलट कर हमारे ही सामने आना है, तुम्हें पलट कर हमारे ही सामने आना है, हमारे पास आना है और फिर हमें हिसाब किताब लेना है। यही बात अल्लाह तबारक व तआला ने अपने आखिरी नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बयान फरमाई कि अलैकल बलाग व अलैना हिसाब। ऐ मेरे हबीब, तुम्हारा काम है कि लोगों तक अल्लाह की वो बातें जो अल्लाह की तरफ से उतारी जा रही हैं, तुमको बतलाई जा रही हैं, उनको उनकी तबलीग कर दो, उनको बंदों तक पहुंचा दो। तुम्हारा काम बंदों तक उन बातों को, उन अहकाम को, अल्लाह के उन मर्जियात को पहुंचाना है और फिर अलैना हिसाब, हमारे ऊपर हिसाब लेना है, हिसाब व किताब हमें करना है। मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, हम सब इस हकीकत को जानते हैं कि ये दुनिया फानी है, फना होने वाली है, आरजी है, ये दुनिया बेवफा है, किसी की न हुई है और न होगी। बड़े बड़े हुक्मरान, बड़े बड़े सल्तनतों के मालिक, बड़े बड़े बादशाह जिन्होंने मशरक़ व मगरिब के ऊपर हुकूमतें की और जिनकी जिनकी ममलकतों में, जिनकी हुकूमतों में सूरज कभी गुरूब नहीं हुआ करता था, वो लोग भी इस दुनिया में आए और चले गए, लेकिन इस दुनिया से वो एक रत्ती बराबर, एक जर्रा बराबर भी कुछ लेकर न गए। न उनकी सल्तनतें, न उनकी हुकूमतें, न उनकी बादशाहतें, न उनके ऐश-ओ-शौकत के सामान, कोई चीज़ उनके साथ न गया न गई, बल्कि वो तन्हा आए थे और तन्हा इस दुनिया से गए। हाथ खाली लेकर आए थे और जब यहाँ से गए तो उनका हाथ खाली था। हम मेरे अजीज़ों, चंद दिनों की ये दुनिया है और इस दुनिया की मिसाल मिस्ल हबाब के है, मिस्ल पानी के बुलबुले के है। जिस तरह बरखा होती है, बरसात होती है, हम और आप अपने घरों के सहनों में बैठकर, बरामदों में बैठकर बरसात के पानी को देखते हैं, उसके ऊपर बुलबुले चलते हुए नजर आते हैं, लेकिन उन बुलबुलों की कोई ज़िंदगी नहीं होती। उन वो बुलबुले कब टूटते हैं, कब फटते हैं, कुछ ही देर होते हैं पलक झपकते हुए, थोड़ी दूर जाकर वो अपना वजूद ख़त्म कर देते हैं। मेरे अजीज़ों, मेरे भाइयों, हमारी ज़िंदगियाँ और हमारा इस दुनिया के अंदर रहना मिस्ल उसी हबाब के है, मिस्ल उसी बुलबुले के है, जिसको ये पता नहीं है कि वो कब टूट कर बिखर कर मुंतशिर हो जाए। हम कब इस दुनिया को छोड़ेंगे, कब इस दुनिया से हमको जाना है, मेरे अजीज़ों, किसी को हमें इसका पता नहीं, न किसी को इसकी खबर है। एक दिन ये दुनिया मिटने वाली है, ख़त्म होने वाली है, इसलिए इस दुनिया के लिए, इसलिए उस दुनिया के लिए जो हमेशा जहाँ हमें रहना है, हमेशा हमें जहाँ हमें मुकीम होना है, जहाँ हमें पलट करके जाना है, और जिस दुनिया को बनाने के लिए, जिस दुनिया को सजाने और संवारने के लिए अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने हमें ये दुनिया अता फरमाई है, हमें उसके लिए तैयारी करनी है, हमें उसके लिए कोशिश करनी है, हमें उस दुनिया, वो दुनिया जहाँ हमारे बाप दादा आदम, हमारी अम्मा हव्वा रहा करती थी, फिर उनको किसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने एक लफ्ज़ की वजह से इस दुनिया के अंदर नाज़िल फरमाया, उतारा, फिर उसी दुनिया के अंदर हमको जाना है। वही सबक
अल्लाह तबारक तआला ने याद दिलाने के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम का, नबियों का, रसूलों का सिलसिला जारी फरमाया, ताकि मेरे बंदे शैतान के फेवर में आकर, शैतान के चक्कर में आकर गफलत में न पड़ना। तस्कीर के लिए, नसीहत के लिए अल्लाह तबारक तआला ने अंबिया और रसूल का ये अजीम शान सिलसिला नाजिल फरमाया। आखिरी नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, अब दूसरा कोई नबी उनके बाद आने वाला नहीं है। ये जिम्मेदारी इस उम्मत के उलमा पर, ये जिम्मेदारी इस उम्मत के लोगों पर, इस उम्मत के आलमीन अहले इल्म पर यह आई होती है कि वो कयामत तक अल्लाह के बंदों को अल्लाह का और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिया हुआ ये पैगाम पहुंचाते रहें, उनको याद दिलाते रहें कि तुम्हें इस दुनिया के अंदर हमेशा हमेशा नहीं रहना है, बल्कि ये दुनिया तुम्हें छोड़कर उस दुनिया में जाना है जहां या तो सुखों वाली दुनिया है और या तो दुखों वाली दुनिया है। वहां पर या तो आराम ही आराम है और या तो खुशियां ही खुशियां हैं। तुम उस दुनिया के लिए आए हो, उस दुनिया के लिए तुम्हें जाना है। यही वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जगह जगह कुरान करीम में, हर जगह अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार अपने बंदों को ये नसीहत की कि वल तंज और नफ्सुम्मा वल तंज और नफ्सुम्मा कदमत लिगत, हर नफ्स को हमेशा ये सामने, हर एक बंदे को अपने सामने ये बात रखी है कि रखनी है कि उसने कल के लिए क्या पेश किया है, कल के लिए अल्लाह के दरबार में जब वो हाजिर होगा तो उसको क्या अपने हाथ में लेके जा रहा है, क्या पेश करनी है अल्लाह के सामने, उसने कल के लिए क्या तैयारी की है। हर और वो दुनिया जहां अल्लाह रब इज्जत के यहां जाना है, हर छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी बातें, लिख कर नोट करके पहुंचाई जा रही हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं पहुंचाई जा रही है। हमारी तुम्हारी दुनिया जहां की जो भी इस दुनिया के अंदर आया है, मुसलमान हो गैर मुसलमान हो, सबकी एक एक बातें नोट करके पहुंचाई जा रही है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान करीम में इस हकीकत को भी बयान फरमाया और इरशाद बारी ताला हुआ कि वमा यलफ़िज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, कि तुम्हारी जुबानों से जो भी कलमा निकलता है हमारे निगरान उसके ऊपर मुकर्रर हैं, उसे तहरीर करते हैं, उसे नोट करते हैं। कल सरे महशर वो रजिस्टर, जिस रजिस्टर में हमारी हरकतें, हमारी जुबानों से जो बातें निकलती हैं वो, हमारे आज़ा से, हमारे हाथ और पैर से जो हरकतें होती हैं वो तमाम की तमाम सब चीजें उस रजिस्टर के अंदर नोट हैं। कल सरे महशर वो रजिस्टर खुलेगा और वो इतना लंबा चौड़ा रजिस्टर होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ता हद्दे निगाह जहां तक पहुंचती है उतना बड़ा रजिस्टर होगा जो खोला जाएगा। अल्लाह तबारक तआला खोल करके हिसाब किताब लेगा, उसमें सिर्फ हमारे और आपके आमाल नामे लिखे हुए होंगे। उस वक्त को याद करो कि उस वक्त क्या होगा जब हमारे नामे आमाल खुलेंगे। अल्लाह तबारक तआला ने इस हकीकत को भी सूरह कहफ आयत नंबर 49 के अंदर 49 के अंदर बयान फरमाया है कि वो वज़ किताब فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि जब वो रजिस्टर खुलेगा, अल्लाह तबारक तआला खोलेगा, हुक्म देगा फरिश्तों को कि इसके नामे आमाल को खोला जाए, तो मुजरिमीन कांप रहे होंगे, लरज रहे होंगे और उनके जिस्मों के अंदर कपकपाहट पड़ी होगी। वो जब अपने नामे आमाल को देखेंगे तो कहेंगे कि ये कैसी किताब है, ये कैसा रजिस्टर है, ये कैसा दफ्तर है जिसके अंदर हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी बात तहरीर है, लिखी हुई है। अल्लाहु अकबर, वो तमाम सब चीजें उसके अंदर लिखी हुई है, चाहे दिन के उजाले में किसी ने कोई हरकत की होगी या रात के अंधेरे में। पाक परवरदिगार सबका देखने वाला और सबसे बाखबर है। अल्लाह अकबर, हर छोटी बड़ी बात उसके अंदर लिखी होगी। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है उस वक्त क्या होगा जब रजिस्टर खुलेगा, दफ्तर खुलेगा, कॉपी खुलेगी जिसके अंदर हमारे नामे आमाल होंगे। अल्लाह फरमाता है यौमा तबयद्दुल वुजूह व तस्वद्दुल यौमा तबयद्दुल वुजूह व तस्वद्दुल वुजूह, सूरह आल इमरान आयत नंबर 106, कि वो दिन होगा जब कुछ चेहरे सफेद होंगे, नूर उनके चेहरों के ऊपर होगा, रोशनी होगी, नूर फूट रहे होंगे उनके चेहरों पर, खुशियों मसरत से उनके चेहरे हसीन और खूबसूरत होंगे। लेकिन वहीं पर कुछ चेहरे ऐसे होंगे, अल्लाह अकबर, जिनके ऊपर स्याहियां पड़ी होंगी, काले हो चुके होंगे और खौफजदा होंगे, उड़े होंगे। अल्लाह रब इज्जत ने इसी हकीकत को सूरह गाशिया के अंदर भी बयान फरमाया है कि हल अताक हदीथुल गाशिया वुजूहुन यौमैज़िन खाशिया, क्या तुम्हारे पास वो बेहोश कर देने वाली बेहोश कर देने वाली घड़ी या बेहोश कर देने वाले वाकयात का तुम तक खबर पहुंची हुई है, वाकयात को तुम्हें पता है,
कि अल्लाह का हदीस उल्गाशिया, वो वाकयात, वो बातें जो आदमी को बेहोश कर देने वाली हो, उसकी बातें क्या तुम्हारे पास पहुंची हैं? वजूह यौमैज़िल खाशिया, वो दिन होगा कि बहुत सारे चेहरे खौफ जदा होंगे, आमिलतुन नासिबा, अमल कर करके